कि तुम लड़कियां अपने पति की गरीबी बर्दाश्त नहीं कर सकती, लेकिन तुम अपनी पूरी जिंदगी अपने बाप की गरीबी में गुजार सकती हो। तभी लड़की बोलती है हाँ हम पति बदल सकते हैं पर बाप नहीं। तभी आदमी कहता है ठीक है, जब तुम गरीबी में अपना पति बदल सकती हो तो जाओ। तब यह कहती है हाँ बदला लूंगी मैं पति, तुम जैसे घटिया इंसान के साथ मुझे रहना भी नहीं है। तब इस आदमी को गुस्सा आ जाता है और वह उसे थप्पड़ मार देता है। तब यह लड़की कहती है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे थप्पड़ मारने की, मैं तुम्हारी बीवी हूँ, नौकर नहीं। तब यह कहता है काश तुम में थोड़ी अक्ल होती कि अपने पति से कैसे बात करते हैं। इतना बोलकर वह चला जाता है। इसके बाद कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर आप हैरान रह जाएंगे। बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना, इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, पर मेरा भी एक काम करना होगा तुम्हें। इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख देना। जब यह आदमी घर वापस आता है तो अपने पत्नी से माफी मांग लेता है और इसकी पत्नी भी उससे माफी मांगने लगती है।